हमारे पास गैलेक्सी जी फ्लिप 3 जो कि सैमसंग का स्मार्टफ़ोन है। यहाँ पे हमें मिलता है डुअल रियर कैमरा का सेटअप जो कि है 12 मेगापिक्सल रेगुलर एंड 12 मेगापिक्सल अल्ट्रा वाइड कैमरा सेटअप के साथ, और फ्रंट में मिलता है हमें 1.9 इंचेस का कवर स्क्रीन, जहाँ पे दोस्तों आपको क्विक टास्क हैंडल करने को मिल जाता है बिना फ़ोन को ओपन किए। दोस्तों अगर आपके हाथ में ऐसा फ़ोन है तो आप बस खेलते ही रह जाओगे और अप्रिसिएट करते रह जाओगे कि किस तरह इन्वेंशन हुआ इस टेक्नोलॉजी की दुनिया में। अगर इस वीडियो में आपको कुछ भी पसंद आया हो तो लाइक करें, और अगर इस चैनल पे पहली बार हैं आप तो सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को भी बजा लें ताकि हमारा नेक्स्ट वीडियो का नोटिफिकेशन आपको सबसे पहली बार मिले। सो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।